आज मैं आपको 2 सुपर फूड से बनने वाला दूध बनाकर दिखाऊंगी। ये मैंने कुछ मखाने लिए। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो उसको कंट्रोल करता है। डायबिटिक पेशेंट भी इसको किसी न किसी तरीके से अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। ये हमारी स्किन की हेल्थ को इम्प्रूव करता है। और भी मखाने के अनेकों बेनिफिट है। दूसरा, मैंने ये दूध बनाने के लिए अंजीर का यूज किया है। अंजीर के भी हम जानते हैं अनेकों फायदे हैं। ये फाइबर रिच होती है, ये हमारी गट हेल्थ को इम्प्रूव करती है। अगर कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहती है तो उसको दूर करने का काम ये करती है। इन दोनों ही सुपर फूड को हम दूध के साथ कैसे शामिल कर सकते हैं, आज मैं आपको वो बताने वाली हूँ। मैंने गाय का आधा लीटर दूध उबाल कर ले लिया है। ये फुल क्रीम गाय का दूध है, आप कोई भी दूध ले सकते हैं। अभी मैं इसमें ये मखाने ऐड कर देती हूँ। 15 से 20 मैंने ये मखाने लिए हैं। इसी के साथ ये अंजीर को मैंने पानी से निकाल लिया है। इनको भी हम दूध में डाल देते हैं। और अभी गैस की फ्लेम को स्लो करके हमने इनको 7 से 8 मिनट तक दूध के साथ पका लेना है। अभी हम इसको सर्व करते हैं।